शरद पूर्णिमा की इतनी महिमा क्यों है? शरद पूर्णिमा के दिन ही हमारे ठाकुर जी ने अपनी व्रज की गोपियों के साथ रास नहीं महारास किया है। और शरद पूर्णिमा के दिन ही राम जी ने मिथिला में पहली बार सीता जी को देखा था। उस दिन भी शरद पूर्णिमा ही थी। इस दिन पहली बार किशोरी जी को देखा था। राम को देख करके जनक नंदनी बाग में यूं खड़ी की खड़ी रह गई। राम देखे सिया और सिया राम को, अखियां ऐसी मिली की मिली रही। उस दिन भी शरद पूर्णिमा। और शरद पूर्णिमा की महिमा इसलिए है, समुद्र मंथन से 14 प्रकार के रत्न प्रकट हुए थे और उन 14 प्रकार के रत्नों में लक्ष्मी जी का जिस दिन प्रकट हुआ था समुद्र से, उस दिन भी शरद पूर्णिमा ही थी। इसलिए भगवान कहते हैं भगवान अभी तारा शरदोत्सव